अस्सलाम वालेकुम सजनों ते मित्रों। अज दिन है जी मंगल का एक दफ़ा फिर रहमतुल्ला खान साहब दोस्तों वास्ते टॉप क्वालिटी दी बच्चियां लैके आए ने दोस्तों। टोटल 50 बच्चियां की लाट खान साहब लैके आए ने। डच फ्रीजियन जर्सी फ्रीजियन ते जर्सी नस्ल दी बच्चियां ने दोस्तों। बच्चियां की उम्र 14 माह तो लैके 16 माह तक है दोस्तों। यह चेक करो माशाल्लाह टोटल 50 बच्चियां की लाट है। इस तो इलावा 50 बच्चियां की लाट शाम तक फार्म ते आ जाएगी माशाल्लाह। चेक करो खान साहब ने कमाल किया दोस्तों वास्ते टॉप क्वालिटी दी बच्चियां लैके आए ने। यह ब्रीड होंदी है जी 35 तो 40 लीटर दुध देने वाली दोस्तों। रेडी टू सैमीनेट दोस्तों। हीट ते बिल्कुल करीब ने ते कम से कम कीमत है जी 95,000 तो ज़्यादा तो ज़्यादा 1,20,000 रुपया। खान साहब की लोकेशन है जी स्वाबी इस्लामाबाद तो 1 घंटे का सफ़र है जी स्वाबी का। रहमतुल्ला खान साहब का नंबर स्क्रीन पर आ रहा। जिस भाई को बच्चियाँ पसंद हो उन्होंने रबता कर सकता है। रेडी टू सैमीनेट ने दोस्तों माशाल्लाह। इंपोर्टेड ही फर्ज हैं दोस्तों। ये चेक कर लें खूबसूरत हैं जी, खूबसूरत प्रिंट हैं जी दोस्तों। टोटल 50 बछड़ियों की लाट है। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर कमेंट। अब दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।